सफर करने के दौरान अपनी नींद और थकान को मिटाने के लिए अक्सर आपने भी रेलवे वेंडर से चाय या कॉफी ली होगी, लेकिन क्या आपने कभी इस चाय की शुद्धता के बारे में सोचा है कि चाय कैसे बनी है और किस सामग्री का इस्तेमाल करके बनाई जा रही है? अगर आपने नहीं सोचा है तो अब आपको सोचना होगा, क्योंकि हम आपको एक ऐसा वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा भी हो सकता है क्या। दरअसल एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इस वीडियो में रेलवे वेंडर ट्रेन की टॉयलेट से चाय बना रहा है। हालांकि वीडियो वायरल होने के बाद ही रेलवे ने तुरंत एक्शन ले लिया। इस वीडियो में दिखाई दे रहे वेंडर पर रेलवे ने 1 लाख का जुर्माना लगा दिया है। बताया जा रहा है कि वायरल वीडियो तेलंगाना जाने वाली ट्रेन का है। गौरतलब है कि वायरल हो रहे वीडियो में एक नीली शर्ट की टी-शर्ट पहने रेलवे वेंडर टॉयलेट से चाय के बर्तन लेकर बाहर निकलता दिखाई दे रहा है, जिससे पता चलता है कि चाय के डिब्बे में टॉयलेट के भीतर से पानी मिलाया जा रहा है। आपको बता दें, इससे पहले कई बार खराब खाने की शिकायत को लेकर रेलवे की फजीहत हो चुकी है। पहले राजधानी एक्सप्रेस जैसी ट्रेन में यात्रियों को खराब खाना परोसे जाने की शिकायत भी की गई थी। इतना ही नहीं, रेलवे द्वारा दिए जाने वाले खाने को लेकर संसद में अहम रिपोर्ट भी पेश की गई थी, जिसमें कहा गया था कि रेलवे का खाना किसी भी यात्री के खाने के लायक नहीं है। अब देखना होगा इस पर मोदी सरकार अपना क्या एक्शन लेती है, या यात्रियों को ये टॉयलेट वाली चाय ही पीनी पड़ेगी। इस खबर पर अपनी राय जरूर दीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को भी फ्री में सब्सक्राइब कीजिएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगो पे और सब्सक्राइब कीजिए हेडलाइंस इंडिया।